दोस्तों नमस्कार, मैं सौरभ सिंह, असली पीस बैलेंस डार्क सेलर। साथियों, आज हम बात करेंगे आयुर्वेदा में शहद की बहुत चर्चा होती है। साथियों, आयुर्वेद के रूप में देखा जाए तो शहद अपने आप में बहुत ही अच्छी चीज है। अगर आप लोग शहद को इस्तेमाल करते हैं या आपको उसकी नॉलेज है तो साथियों मैं आपसे जरूर कहना चाहूंगा AWPL का एक बार शहद को जरूर इस्तेमाल करें। आपको पता लगेगा कि इसके कितने सारे फायदे हैं और इसे लेने के बाद जो आनंद होगा बहुत ही मजा आने वाला है। नींद मस्त आएगी साथियों, आपकी मांसपेशियां मजबूत होंगी, आपकी हड्डियां मजबूत होंगी। साथियों, ब्रेन पे भी बहुत अच्छा काम करता है। ये असली पीस वेलनेस का शहद है, मैं ऑलरेडी इस्तेमाल कर रहा हूँ, बहुत आनंद आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है। साथियों, आप भी करेगा। थैंक यू सो मच असली पीस वेलनेस, थैंक यू सो मच। साथियों, और मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा, आपने बहुत सारे शहद को इस्तेमाल किया होगा, आपके अड़ोस पड़ोस में भी बहुत सारे लोग आपके घर बैठे देने आते भी होंगे साथ। लेकिन असली पीस वेलनेस की मैं बात करूं तो ये शहद ही नहीं, जो भी और भी चीजें बनाती है वो आपके फायदे की बनाती है। रिसर्च बेस्ड प्रोडक्ट है और जो बहुत ही अपने आप में पोषक तत्वों में पाया जाता है। रिसर्च बेस्ड है, रिसर्च बेस्ड। आप समझ सकते हो रिसर्च बेस्ड चीजें हमारे जीवन के लिए कितने बेनिफिट हो सकती हैं। तो आप एक बार जरूर ट्राई करिएगा, जरूर ट्राई करिएगा। थैंक यू सो मच। जो बोलेगा राधे उसके दुख हो जाए आधे, बोलो प्रेम से राधे राधे, बोलो प्रेम से राधे राधे, हाँ प्रेम से। जो बोलेगा राधे उसके दुख हो जाए आधे, बोलो प्रेम से राधे राधे, बोलो प्रेम से राधे राधे, हाँ प्रेम से राधे राधे, बोलो प्रेम से राधे। जो बोलेगा राधे उसके दुख हो जाए आधे, बोलो प्रेम से राधे राधे, बोलो प्रेम से राधे राधे, हाँ प्रेम से राधे राधे, बोलो प्रेम। बोलेगा राधे उसके दुख हो जाए आधे, बोलो प्रेम से राधे राधे, बोलो प्रेम से राधे राधे, हाँ प्रेम से राधे राधे, बोलो प्रेम से। जो बोलेगा राधे उसके दुख हो जाए आधे, बोलो प्रेम से राधे राधे, बोलो